We are starting with tutorial sheet 2, electrostats of the needs section. Question number 1. A sphere of radius r. There is a sphere of radius r. And charged uniformly with a charge q. So charge q is there on the surface. Then the correct statement is, if you look at the first option, if I go, you remember I have selected 3 points over here, one outside, one on the surface, and one inside. So it is just basic formula only, E outside. What is the formula, beta? KQ by R square, where R is greater than R. Very simple if you see, E inside will become KQR by R cube, where R is less than R. And if it is on the surface, replace small r by capital R. So what is the answer? B. I hope you all are getting it. It is easy. Okay. We come to question number 4. A ring of radius R. So there is a ring of radius R. Which has charge plus Q. The electric field at any point on the axis, at a distance of R from the circumference. So from the circumference, the distance is R. So this distance will become what, sir? R square minus R square raised to half. Yes, sir. This is my x actually right now. Electric field at this point along the axis of the ring. What is the formula, beta? KQ R square upon R square plus X to the whole. KQ X upon R square plus X square raised to what, sir? 3/2? 3/2. But if you see, if I need to manipulate over here, because the answer is not in that terms, KQX, what is X, beta? R square minus R square raised to half. And what is R square plus X square? R. Yeah, small r? Yes or no? So it will become what, beta? It will be R cube, no? Yes, sir. Because raised to half goes in that thing. Yes or no, sir? So what will be the answer? C, no? Hmm. It's a basic thing, right? Now, next one. Question number 10. Force between two identical spheres with the same charge. So can I say when they are of the same charge, the force will be proportional to Q1, Q2, that is Q square. If 50% of the charge of one sphere is transferred to the second plate, so suppose yahan se 50% nikal kar humne dusre wale ko de diya, so this will become what, half Q? And this will become what, beta? 3/2 Q. Separation of the R only. So force will be proportional to what? 3/4 Q square. Yes or no, beta? Yes, sir. Now we answer. Answer kya? Dekho na option, dekho. Pata chale. ऐसे टाइप के क्वेश्चन जनरली सीबीएसई पीएमटी में बेसिक वाले पूछे जाते हैं. ओके, क्वेश्चन नंबर 11. टू चार्जेस आर शोन इन द फिगर. वेयर शुड द थर्ड चार्ज बी प्लेस्ड सो दैट इट रिमेन्स एट रेस्ट कंडीशन. तो दिस इज 9E, दिस इज 16E
I know that charge has to be placed near to the smaller charge. Hmm. So there only condition of equilibrium will come na beta. Yes. Yes or no? यहाँ पर किधर होगा? यहाँ पर can I say the distance will be x, so this distance will be 70 minus x. X का formula is what? D upon 2 by root 2 cube 2 by q1 plus 1. This is 70. 2 is the second one. That's the 16e by 9e plus 1. Plus 7. बताओ क्या है? 30 सेंटीमीटर. So this is 30 and this will be 40. Can I say 30 from 9, 40 from 40? So answer is 1 and 2. Yes or no, sir? Yes. This is the condition. This is how they ask you the questions in the NEET. This is just a basic revision of what we have done. हमने तो काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस किए हैं. Question number 12. Which of the following pattern of electric lines of force can't be possible? Can't be possible. See. Electric lines of force. हाँ बोलो. Why बेटा? Why? Why is it not possible? Because it's starting and ending at the same point. They never form. It's going around a loop, so it's not possible. Okay, electric lines of force. Let's say electric lines of force never form closed loops. Who forms closed loops? Magnetic lines of force. Magnetic lines. Magnetic lines of force. They start from North Pole and end as a South Pole. Yes, and inside they go from South Pole. Okay. So this is the basic difference between electric lines of force and magnetic lines of force. Rest all the nature is generally the same. But this is the basic difference. That's why this kind of question will be asked. Okay, so this basic difference has to be remembered. Okay. 16th question. A non-conducting solid sphere is charged uniformly. How is the charge volume charge? Rahega? Pura, it should be filled like a watermelon. Okay, non-conducting enough. Okay. The magnitude of electric field. Okay, so can anyone tell me there are three points again? Outside, surface, side. What will be E outside? KQ by R square. Simple formula. E inside. KQR by small r by big R cube. Can I say yahan par it is proportional to R and yahan par it is inversely proportional to R square? Yes, sir. So the graph, if I tell you of E versus R, the center pe to zero hota hai, aise jayega maximum, then it will become this way. Yes. So what is the answer? पहला वाला आंसर भी सही है. इंक्रीजेस विद रिस्पेक्ट टू आर. फॉर आर लेस देन आर, आर लेस देन आर मींस इनसाइड एंड देन डिक्रीजेस एज आर इंक्रीजेस आउटसाइड. सो आंसर विल बी ए एंड सी ना बेटा. जनरली दे कैन आस्क यू द ग्राफ आल्सो. सो प्लीज यहां पर इट इज प्रोपोर्शनल टू आर एंड यहां पर इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर. सो ऑल इज डन. पहले नॉन कंडक्टिंग सॉलिड स्फीयर एंड पोटेंशियल के बारे में पूछा है, वो भी हमको पता है. पोटेंशियल के फॉर्मूलास तो पता ही है ना. ओके, क्वेश्चन नंबर 19. ऑलमोस्ट भी नोइंग होगी. क्या है? फोर चार्जेस
2 coulomb, minus 3, minus 4, 5 are respectively at the corners of a square. So if I make 2 coulomb, minus 3 coulomb, minus 4 coulomb, 5 coulomb. Okay, I need at the intersection of the diagonals, matlab center pe milta hai. Okay. Now, if you add all the charges, beta, what is the net charge? Add all the charges. Hello? Zero. Can I say the distance of everyone is also the same? Half diagonal, na? Yes, sir. Can I say potential will be K Q net by R? Potential is KQ by R of first one, second one, third one, fourth one. But can I say R is the same? So can I take common and we can get. So potential at the center will become what? Zero. But electric field, what about electric field? Electric field will come or that will also be zero. No, electric field will come. Yeah. Yes. He will be there because you can see the opposite diagonal charges are not the same. To cancel, they should be the same. So this will not be equal to zero. And if they tell you to find, you know perfectly how to find. So what is the answer? The answer is? Second. E1. No? You get it, right? Find bhi aapko karne aata hi hai. So what will be EC if you find that? But you need to calculate. See, due to 2 coulomb. It will be towards. One sec. Either A away, iske karan towards, iske karan away, iske karan towards, or fir ye dono nikalo, aur dono ke beech mein kitna angle hai? Ye angle 90 hai na? 90. Then apply the resultant, the resultant ka formula. Root 2 nahi hoga because dono same nahi hai. Dono same hai kya? You need to calculate everything, na beta? Okay, this is due to 2 coulomb, this is due to 4 coulomb. You need to calculate everything. Okay, and you will get the answer. Okay, so question number 22. A non-conducting ring of radius 0.5 meter and 1.11 coulomb, 10 to minus 10 coulomb is charged non-uniformly distributed over the circumference of the ring. Aise ring hai, radius diya hai bada, charge diya hai. Okay, I want to find if L is zero at the center of the ring, like zero hai, then find the value of L minus infinity to L zero. क्या है क्या ये क्या फाइंड करने को बोल रहे हैं? What is integration of minus of e bar dot dl bar? Potential difference. Yes. If you remember, it is याद है vb minus va was integration of minus e bar dot dl bar from a to b. Hello. Yes, sir. So चलो ये काम करते हैं, थोड़े लिमिट्स चेंज करते हैं यहाँ पर. ये क्या हो जाएगा? माइनस, ये क्या इन्फिनिटी है या माइनस इन्फिनिटी है, उसे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. 2 0, इट विल बी ई बार डॉट डी एल बार. कैन आई से दिस विल बिकम वी जीरो. जीरो मतलब क्या? सेंटर पे ना, बस एल जीरो है ना यहाँ पर. माइनस वी इन्फिनिटी. आई आर अंडरस्टैंडिंग. Hello? Yes, sir. So what is V at infinity? Potential at infinity is how much? Zero. So VC minus zero will be whatever is required. E bar dot DL bar. This we require, no? So what is potential at the center of a ring? KQ by big R. Finished. KQ by क्या पटेला? Yes or no? K कितना है? 9 into 10 is to 9. Q कितना है question में? 1.1 into 10 raised to minus 10. Into 10 is to minus. And R is 0.5. That is half. So multiply them. कितना आएगा? देखो यार. ये 9, 2 is 18. 18 into 1.1 is approximately 20 only ना.
2 वोल्ट आएगा कुछ कितना होता है देखो 92 से 18 इनटू 1.1 इनटू 10 रेस टू -1 यस और नो यस दिस विल एप्रोक्सीमेटली कम 2 वोल्ट बिकॉज़ ये 20 हो जाएगा मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको इनटू 10 रेस टू -1 है सो एप्रोक्सीमेटली आंसर विल कम 2 वोल्ट यस और नो यस यस ठीक है हेलो दिस वाज अ लिटिल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन सो नो प्रॉब्लम विद दैट चलो यार अभी एक काम करो आप लोग ही आंसर दो अभी तो मैं सिखा चुका हूँ जितना सिखाना था उतना सिखा चुका हूँ मैं एंड एवरीथिंग यू ऑल नो अभी थोड़ा आप लोग आंसर दो और मुझे बताओ इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ चार्ज क्यू अनदर चार्ज इज कैरीड फ्रॉम ए टू बी A to C, you can see the rastas which is there, right? And A to D and A to E. और charge कह रहा है बीच में placed है, ये charge है. दिख रहा है charge? Yes. तो एक रास्ता हम लेकर गए वन से A to B, दूसरा रास्ता इधर तीसरा रास्ता ऐसे चौथा रास्ता ऐसे कह रहा है किसमें वर्क डन कम है किसमें वर्क डन ज्यादा है या सब में वर्क डन सेम है या क्या कह रहे हो क्या है ओके okay? एक काम करो वो सब छोड़ दो ये चार्ज क्यू है और ये सर्कल बना कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज पोटेंशियल ओवर हियर अरे टेल मी यार के क्यू बाय आर इधर के क्यू बाय आर इधर के क्यू बाय आर कैन आई से पोटेंशियल हर जगह आपका पूरे सर्कमफेरेंस का सेम है तो अगर इधर से इधर कुछ लेकर जाए या इधर से इधर लेकर जाए या इधर से इधर लेकर जाए या इधर से इधर लेकर जाए क्या होने वाला है इसलिए तो what is the rule that it is which force beta it is a conservative force it is path independent It depends on initial potential as well as the final potential. Yes or no, sir? Hello. Yes. So, ये चीज़ है. देखो आता सब है आपको. खाली clarity और चाहिए. तो जितने ज़्यादा sum solve करेंगे, it will be better. Question number 29. Two equal and like charges are placed. 5 centimeter apart experiences a repulsive force of 0.144 newton. Calculate the magnitude of charge. ये मैंने क्यों select किया यार? Formula क्या है F का? Coulomb's law. Q1 Q2 by R. By R. दोनों same charge है तो इसका लिख सकते हैं ऐसे. F कितना है? 0.144. K is 9 into 10 raised to 10. Q square by R कितना है? 5 centimeter. Yes or no? Yes. यहाँ से आप क्यू कूलम में ढूंढ सकते हो अच्छा माइक्रो कूलम में चाहिए ओके सो दैट आंसर यू जस्ट मतलब ये आंसर आपको ऐसे आएगा सपोज आंसर आया सपोज आंसर आपको आ गया ऐसे आया सो यू जस्ट नीड टू पिक अप दिस बिकॉज दे हैव ऑलरेडी मेंशन्ड माइक्रो कूलम हेलो यस सर ये तो आपको समझ जाएगा यू आर स्मार्ट एनफ क्वेश्चन नंबर 30 पर आता है 15 जूल्स ऑफ वर्क इज डन अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब दिस इज द वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट ना कितना है 15 जूल अभी आपको पता है कि फार्मूला ही लगाना है आपको अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड टू टेक अ चार्ज क्यू नॉट ऑफ 0.01 कूलम्ब फ्रॉम ए टू बी देन द पोटेंशियल डिफरेंस वीबी माइनस वीए Can anyone tell me work done by external agent taking it from A to B? What is the formula? Q into VB minus VA. Yes, sir. Q naught to mujhe pata hai 0.01. Ye mangta hai VB minus VA. And work done kitna diya hua hai? 15. So kitna ho gaya VB minus VA? Kitna ho gaya bhai? 1500. 1500. अच्छा इफ दे टेल यू टू गो फ्रॉम ए टू बी देन इफ आई नीड वीए माइनस बीबी देन माइनस 500 वोल्ट
ये सब चीज का ध्यान रखना बेटा, थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं वो लोग, सो प्लीज रिमेम्बर दैट व्हाट यू अप्लाई एंड ओके वी गेट द रिजल्टेंट आंसर. ओके क्वेश्चन नंबर 31 पर आता है. तो बेटा हमने जो लेवल पर किया है ये सब अभी इजी हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है. इन अ रीजन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड ई बार इज गिवन, द फ्लक्स इज गिवन, एरिया इज 100 यूनिट इन द एक्स वाई प्लेन. एक्स वाई प्लेन कितना यूनिट है? 100 यूनिट बराबर. सो एरिया वेक्टर कहाँ रहेगा? एरिया वेक्टर ऐसे बाहर की तरफ होगा ना. क्या लिख सकते हो उसको? 100. हेलो, व्हाट इज फ्लक्स का फॉर्मूला? आपको बेटा क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट जो फॉर्मूला है वो डेटा देखकर मैनिपुलेट. फ्लक्स के दो फॉर्मूलाज है, एक है ई बार डॉट ए बार और एक है क्यू इन बाय एप्सिलॉन नॉट. तो आपको डेटा में देखना पड़ेगा कि कौन सा चीज दिया हुआ है, उसके हिसाब से मैनिपुलेट करना है. ठीक है, तो ई बार कितना है आपको पता है यार, मल्टीप्लाई करो डॉट करो तो के विल बी मल्टीप्लाइड बाय के ओनली ना, 300 वेबर. यस, सो हाउ यू गॉट 300? आई जस्ट मल्टीप्लाइड के विद के बिकॉज आई और जे के तो कोई कंपोनेंट ही नहीं है. सो फाइन, दिस वी हैव डन इट बिफोर आल्सो. सो वन सेकंड, गो बैक वन सेकंड. हां बेटा, मतलब जेई वालों के लिए ये चीज सीईटी में आ सकती है, आप समझ रहे हो? नुकसान कुछ नहीं है, ये चीज सेम एमएससीईटी का प्रिपरेशन है. ऐसे टाइप के क्वेश्चंस एमएसटी सीईटी में आते हैं, सेम टाइप एकदम. ओके 33rd. ओके नाउ पे अटेंशन टू मी. एक डेरिवेशन करते हैं थोड़ा. There are two infinitely line charges. Two infinitely large line charges are there, parallel to each other. मतलब इसके पास भी positive charge है और इसके पास भी positive charge. और distance कितना है दोनों के बीच में? बोलो, सही है ना? Yes. कह रहा है दोनों के बीच में force कितना लगेगा? दोनों के बीच में repulsive force लगेगा ना, positive और positive है. Hello. Yes, sir. तो अभी मुझे आप एक बात बताओ, थोड़ा प्रूफ करते हैं फिर ये प्रूफ को आप लोग याद रखना, ये चीज की नहीं है हमने, थोड़ा देखते हैं. सपोज देयर इज अ पॉजिटिव चार्ज इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर एट अ डिस्टेंस ऑफ आर, कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द इलेक्ट्रिक फील्ड? सिलेंडर के लैम्डा बाय आर, 2k λ/r. Yes. मेरा बच्चा ड्यू टू अ सिलेंडर 1/2πε0 k लैम्डा बाय, याद आ रहा है? हेलो, अरे प्लीज रिमेम्बर यार, लाइक अ यस रिमेम्बर इनफाइनाइटली, ये तो बोर्ड में किया, इनफाइनाइटली चार्ज्ड सिलेंडर, सिलेंडर या वायर इज आल्सो द सेम, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा. यस सर. नहीं, कैन आई राइट दिस एज 2k λ/r? Yes. भाई 1/2πε0 k is 2k ना, because 1/4πε0. अच्छा इसको क्या मैं लिख सकता हूँ lambda 1, because actually there are two wires. इसका lambda कितना पकड़ा? lambda 1. Okay, because charge density can be different ना. Yes sir. अच्छा ये जो electric field है, okay can I say ये ही electric field में, अब सुनना मेरी बात, यही electric field में यहां पर एक दूसरा सिलेंडर रखा है जिसका लैम्डा कितना है? लैम्डा 2. मेरा बच्चा, कैन आई से द सेकंड वायर इज इन द फील्ड ऑफ द फर्स्ट वायर? यस यस सर. द सेकंड वायर इज इन द फील्ड ऑफ द फर्स्ट वायर, और वी कैन आल्सो से दैट द फर्स्ट वायर is in the field of the second wire. The answers are going to be the same. It is just vice versa. Okay, so I'm just telling you that the second wire
experiences a force due to first electric field science of which wire? First wire. Hello, yes or no? Achha, yes. What is force ka formula? Bill science. QE. QE. Yes. Force is QE, na? Yes, sir. Yes. Q ki jagah humne yahan pe to lambda pakda hai. Because Q kitna hai yahan par? Q to infinite hai. Because this is charge. तो यहाँ पर हमने क्या पकड़ा है लैम्बडा क्योंकि जगह हमने क्या पकड़ा है लैम्बडा किसका सेकेंड वाले का इनटू इलेक्ट्रिक फील्ड किसका फर्स्ट वाले का दिस इज द फोर्स एक्सपीरियंस्ड ऑन टू ड्यू टू वन क्यू छोटा ही है ना सर क्यू छोटा ही है ना सर क्यू स्मॉल बट इलेक्ट्रॉन थोड़ी है भावन व्हाट थिंक एंड से इलेक्ट्रॉन थोड़ी है यहाँ पर F is equal to QE, you are correct. ये E है, but यहाँ पर electron थोड़ी है. Hello. Yes sir. Okay, तो ये formula बना मेरे पास. अच्छा, what is electric field of the first wire? मिला नहीं है. 2K lambda. So what is the general formula going to come? 2K lambda 1 lambda 2 by R. Okay, हाँ, ये lambda 1 lambda 2 by R. And this will be force per unit length. This is the force per unit length. That is not the total force. We are just speaking with respect to per unit length. Na? Because it is an infinite wire. Hello, beta. Yes. Yes or no? So this is the derivation of the whole sum. You have to remember this formula. Yaad rakhna hai. F by L will become 2K lambda 1 lambda 2 by R. I hope you all have understood this thing. I'll rub this thing now and we'll apply the formula. Okay? You want to take screenshot? You can take screenshot. I'll erase this thing. Okay? Hello? Yes, sir. Kya formula tha? 2K. Lambda 1, lambda 2. Yaad rakh lena. Chalo, easy hai abhi to. 2. K is 9 into 10 is 12. Lambda kitna hai pehle wale ka? Linear charge density of each is 5 micro. ऐसे? By distance कितना दूरों के बीच में? 0.1. This answer will come in newton per meter because this is F by L actually. Hello? Yes sir. ध्यान रखना ये चीज का इसका आंसर आपको 4.5 आएगा. Please remember. Acting per unit length this much. चलो शुरू करते हैं 34th पर आते हैं कुछ हटके टाइप के क्वेश्चंस मैंने सिलेक्ट किए ताकि वो जेई वालों को भी आसानी हो जाए सेम टाइप नहीं है अच्छा क्या दिख रहा है इज इट अ यूनिफॉर्म फील्ड और अ नॉन यूनिफॉर्म फील्ड नॉन यूनिफॉर्म अच्छा कितना स्पेसिंग है इसके बीच में इसके स्पेसिंग के बीच में x है ये दिख रहा है तो इस स्पेसिंग के बीच में कितना है y बट y इज इक्वल टू 2x मतलब ये 2x है ओके अच्छा किसका इलेक्ट्रिक फील्ड कमजोर है y का b का इलेक्ट्रिक फील्ड एट a इज ग्रेटर देन इलेक्ट्रिक फील्ड एट b अच्छा याद एक चीज याद रखना जितना टाइम स्पेसिंग रहेगा ना उतना गुना इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाएगा हेलो व्हाट आर यू सेइंग यस सर सो हाउ मच विल बी द इफ द इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए इज 40 देन हाउ मच विल बी द इलेक्ट्रिक फील्ड एट बी 20 80 यस सर 20 भावन सोच के 80 के 20 हां बेटा भावन यस और नो जल्दबाजी में मार्क करेंगे तो रॉन्ग हो जाएगा बेटा इजी सम भी रॉन्ग हो जाएगा यस एनीवन प्लीज व्हाट इज द आंसर 20 ये स्पेसिंग डबल हो गया ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड कमजोर हो जाएगा ना उतने टाइम ओके यस सर प्लीज भाविन आपको समझा क्या हो रहा है
यस सर ठीक है सो कैन यू रिपीट वंस बेटा मैंने क्या कहा मैंने कहा कि इसके बीच में स्पेसिंग है एक्स और एक इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसके बीच में स्पेसिंग है कितना है 2x सुनो yeah what did I tell you that whatever spacing is there that much time electric field will decrease yeah yes iska electric field agar e hai to iska electric field kitna rahega v2 yeah that only na that is only the question okay acha agar ye 3x hota ye e by 3 hota Okay, question number 38. A point charge Q and mass m is located at the center of the ring. Radius r hai. And charge iska Q hai ring ka. Aur is center pe there is a small charge Q of mass m. Ye point charge laga hua hai. The point charge is accelerated along the x-axis to infinity. The ultimate speed of the क्या मांगते हैं आपको what sir point charge the ultimate speed of the point charge चलो शुरू हो जाओ इधर देखो अल्टीमेट स्पीड मतलब क्या एंड में अच्छा what is the initial point central What is the final point? Infinity. Final. बराबर है ना यही तो बात कर रहा है क्वेश्चन के मुताबिक यही हो रहा है भाई मुझे तो यही समझ में आ रहा है क्या यूज कर रहे हैं चलो आप लोग शुरू हो जाओ मुझे बताओ क्या यूज करेंगे आपको मैंने बता चुका हूँ ये चीज क्वेश्चन में व्हाट टू यूज अच्छा कौन से किसके कारण द बॉडी इज गेटिंग एक्सेलरेटेड किसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड कैन आई से इलेक्ट्रिक फील्ड इज अ कंजर्वेटिव फोर्स आपने एक हाइट से एक बॉडी को छोड़ दिया आप टेरेस पर गए आपने बॉल को छोड़ दिया तो क्या यूज करेंगे आपको तो पता है ना ग्रेविटेशन में आप जब बॉडी ऊपर से नीचे आती है इट इज अंडर ग्रेविटेशनल फोर्स एंड ग्रेविटेशनल फोर्स इज अ कंजर्वेटिव फोर्स ऑलवेज यू आर गोइंग टू यूज व्हाट बेटा लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ये सवाल को स्टार्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है हेलो Can I say total energy initial is equal to total energy final? Final. KE initial plus PE initial is equal to KE final plus potential energy final. अच्छा चलो postmortem करते हैं. What is the KE initial? Zero. You are leaving it from rest, बेटा. बराबर है. अच्छा potential energy initial अभी मेरी बात सुनना. Potential energy का एक formula था charge into potential at that point. हेलो हेलो यस चार्ज इज छोटो क्यू एंड द पोटेंशियल विल बी देयर ड्यू टू द रिंग एट द सेंटर उसके बारे में बाद में आते हैं हम लोग के ई फाइनल विल बी हाफ एम वी स्क्वायर एंड पोटेंशियल एनर्जी एट फाइनल एट इंफिनिटी विल बी जीरो पोटेंशियल एनर्जी एट इंफिनिटी इज जीरो बिकॉज पोटेंशियल एट इंफिनिटी इज जीरो यस और नो सर हेलो सर इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर ना हाँ इक्वल टू हाफ एम इस यस ठीक है दैट इज अंडरस्टूड ठीक है अच्छा व्हाट इज वी रिंग एट द सेंटर कोई बताओ मुझे के क्यू बाय आर बिग आर के व्हिच आर क्यू बाय व्हिच क्यू बड़ो क्यू बिग क्यू बड़ो क्यू यस और नो वी स्क्वायर क्या हो जाएगा 2 के क्यू बाय आर 2 kq by r into छोटो q by m सही है ना yes, ये निकाल देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा क्या हो गया आंसर ए ना ए हेलो यस सर ये आई थिंक सो ये प्रैक्टिस करेंगे तो आ जाएगा लोग को हेलो यस और नो यस सर सो दिस वे यू यूजिंग लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जब एक फील्ड में कोई बॉडी को हम लोग छोड़ते हैं
and it goes from one point to another point, you use law of conservation of energy. Because दिक्कत कब आती है students को, उनको शुरू करने नहीं आता है भाई. ये अगर start से अगर आपको आपको बता दिया जाए तो आपको तो आराम से आ जाएगा. I think 80% of the people will be able to do. बट बहुत सारे लोगों को शुरू करने नहीं आएगा. तो याद रखना, जब एक चीज को इलेक्ट्रिक फील्ड में छोड़ते हैं एंड इट गोज फ्रॉम ए टू बी, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, यू हैव टू यूज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. एनर्जी ओके, एंड इट इज अ कंजर्वेटिव फोर्स ओनली. सो वी नो ग्रेविटेशन में भी यही सवाल किया जाएगा. ओके, गुड क्वेश्चन 42. पे अटेंशन. द टोटल फ्लक्स एसोसिएटेड विद द क्यूब. अच्छा, एक चीज मैंने आपको गॉस थ्योरम में बताई थी. ये सम को रहने दो, अभी सम के बारे में बाद में बात करते हैं. मैंने आपसे क्या कहा था कि अगर एक क्यूब है और चार्ज अगर मैंने बीच में किधर डाल दिया है, तो हाउ मच इज द फ्लक्स कमिंग आउट? क्यूब बाय एप्सिलॉन. याद है ना? अच्छा, अभी ध्यान देना. ये चीज भी मैंने आपसे कही थी कि अगर चार्ज इधर किधर है, अब मैंने आपसे कहा था इसको बंद करना पड़ेगा सबको. यस सर. आपको आपको आगे पीछे ऊपर नीचे कितने क्यूब्स लगाने पड़ेंगे टोटल मिलाकर? आठ. मतलब इसको मिलाकर आठ हो जाएगी. यस और नो? यस सर. तो द टोटल फ्लक्स कमिंग आउट विल बी क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, बट व्हाट इज द टोटल फ्लक्स कमिंग आउट फ्रॉम वन क्यूब? क्यू बाय एट एप्सिलॉन नॉट ईच क्यूब. You know it is 8 epsilon naught. ये आपको याद आना चाहिए, ठीक है? आपको आना चाहिए. अब मुझे आप एक बात बताइए. The flux through each corner, ना? अविन. Yes sir. आप जाके थोड़ा revise करो. It is flux through each cube, each corner नहीं. Okay? Charge यहाँ पर है मेरा बच्चा. आज yes, बीच sir. में नहीं है. yes, sir, yes. इसकी बात नहीं कर रहा बेटा मैं इसकी बात कर रहा हूँ. ओके, तो लुक एट द क्वेश्चन. अब सर प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे चार्जेस क्यूब यहाँ पर है. देखो ना, ये टू है, ये फोर है, ये है, ये. कैन आई डू वन थिंग? एक थोड़ा होशियारी करता है. कैन आई से सब चार्जेस को जमा करते हैं एक क्यूब पे, एक कॉर्नर पे लगा देते हैं. सब चार्जेस का नेट कितना है देखो ना, ऐड करो जरा. 2 and 3, 3 and 3, 6, 6 and 4, 10. 10 कितना ऐड करो? 36. कैन आई से इमेजिन दैट 36 का जो चार्ज है, माइक्रो कूलम का जो चार्ज है, वो इधर प्लेस्ड? हेलो. Yes, sir. Can you tell me what is the flux coming out from each cube? 2 by 8 epsilon. By 8 epsilon naught. Okay, yeah. Answer. 8 epsilon naught is 8.852 chemistry. Sir, 8 epsilon naught. So, you already have given the value of 1 by epsilon naught. So. They have given you. हाँ, तो 4 पाई वही है ना, 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट. उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा बेटा, इससे भी करेंगे तो हो जाएगा. सी ना, दे हैव गिवन यू एक्चुअली 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट ओनली पर ही. या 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 सर. ओके, तो चेंज थोड़ी होगा वैल्यू. आंसर ऑब्वियसली इज गोना, बट आंसर इज कमिंग इन टर्म्स ऑफ पाई, तो आपको थोड़ा मैनिपुलेट करना पड़ेगा. देखो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना है, व्हाट इज द फ्लक्स थ्रू ईच 2/8 एप्सिलॉन नॉट. यस सर. कैन आई मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय 4 पाई? हेलो. अभी 1 by epsilon naught आपको दिया है ना, या 1 by epsilon naught ही दिया है? हाँ, तो ठीक है ना, ये सब रहने दो. We'll just do it. थोड़ा रफ कर लेते हैं. कौन सा आता है? ठीक है. क्यों कितना है? 36 into 10 is to minus 6. 8. What is 1 upon epsilon naught? The value? 4.9. ठीक है ना? हेलो. यस और नो? यस यस. सो फाइन विद दिस थिंग.
एंड कुछ लोगों को लगेगा सर मैंने ऐड क्यों किया, तो हम ऐड कर सकते हैं बिकॉज फ्लक्स इज विच क्वांटिटी स्केलर। तो आपको टेंशन लेना नहीं है कि कौन से डायरेक्शन में जा रहा है क्या कर रहा है, बिकॉज इट इज डायरेक्शन इंडिपेंडेंट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 44 पर आता है। टू आइडेंटिकल स्मॉल स्फीयर्स कैरी चार्ज Q1 एंड Q2, व्हिच Q1 ग्रेटर देन Q2? द चार्जेस आर d डिस्टेंस अपार्ट, द फोर्सेस एक्सर्टेड ऑन देम इज F1। कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज F1 का फार्मूला? K Q1 Q2 by R square। तो कैन आई से इट विल बी, हां बोलो, K Q1 Q2 by R डिस्टेंस स्क्वायर। कैन आई से इट विल बी प्रोपोर्शनल टू Q1 Q2, बराबर है क्या? इक्वेशन वन की बात है। अब क्या हो रहा है? The spheres are made to touch each other। अच्छा, अभी एक कॉन्सेप्ट है जो आपको कैपेसिटर्स में पढ़ाया जाएगा और यहाँ पर कभी कभी यूज हो जाता है कि दो आइडेंटिकल स्पीयर्स है, इसके पास Q1 है, चार्ज बिकम्स इक्वल, चार्ज बिकम्स एवरेज ऑफ बोथ ऑफ देम, ओके, चार्ज बिकम्स इक्वल, ओके, ऐसे भी देख सकते हैं। तो ये दूरी पर है, ये दूरी पर है, व्हाट इज द दूरी बिटवीन देम? डी ना, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस कितना है? डी है, यस सर, ओके। अच्छा, ये दोनों आइडेंटिकल है, आइडेंटिकल मतलब क्या? दोनों का रेडियस सेम है एंड दोनों का जो मेटल है उसका मटेरियल भी सेम है। गेटिंग इट? हेलो, यस सर, यस सर। सो व्हेन दे टच ईच अदर, व्हेन दे टच ईच अदर, ओके, क्या होगा? चार्ज विल फ्लो फ्रॉम हाई पोटेंशियल टू, ये पढ़ाऊंगा मैं अभी, जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें पढ़ाऊंगा कैपेसिटर्स का चार्जिंग का रेट, फ्रॉम हाई पोटेंशियल टू लो पोटेंशियल, टिल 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 वो दे बिकम सेम। अरे लास्ट टाइम मैंने वाटर टैंक का एग्जांपल दिया था ना आपको, शायद आप लोग बैठे रहेंगे यार, सब लोग बैठे थे, हैं बिकम्स इक्वल, यस, ओके। सो एक्चुअल फॉर्मूला क्या है? एक्चुअल फॉर्मूला इफ आई टेल यू, यहां पर तो थोड़ा सा इजी है, एक्चुअल फॉर्मूला इज Q1 डैश, मतलब टच करने के बाद में जो चार्ज बनेगा Q1 के पास विल बी Q नेट इनटू R1 upon R1 plus R2, and it will be Q2 dash। ये तो आपको याद करना ही है कैपेसिटर्स के लिए, तो अभी याद कर लो यार। हेलो, यस सर, कैन आई से इट इज लाइक द वोल्टेज डिवाइडर फार्मूला? या डोंट यूज करंट डिवाइडर, दिस इज लाइक अ वोल्टेज डिवाइडर। कैन आई से Q विल डिवाइड इन द रेशियो ऑफ द रेडियसेस? मगर कैन आई से दोनों के रेडियस सेम है, बिकॉज वर्ड यूज किया आइडेंटिकल है। हेलो, तो इसका मतलब चार्ज डिवीजन टोटल का इक्वल होगा। इसका मतलब क्या? इसका मतलब क्या? पहले वाला चार्ज कितना ले लेगा टच करने के बाद, दूसरा वाला भी चार्ज कितना ले लेगा? हेलो, बोलो, अरे भाई, टोटल का हाफ यू टेक एंड टोटल का हाफ यू टेक, बराबर बराबर का हिस्सा हो जाएगा दोनों के बीच में। कैन एनीवन टेल मी व्हाट विल बी द फोर्स राइट नाउ? क्यू स्क्वायर बाय क्यू वन प्लस क्यू टू बाय वन, बराबर क्या? हेलो, yes sir, what are they asking you? The ratio of what? F1 to F2, F1 was proportional to what? Q1, Q2, Q2, and this is F2, pakadte hain usko, theek hai na, ratio nikal lo, ye kya ho jayega? Q1 plus Q2 into 4 upar gaya na। हेलो, यस, अच्छा अभी थोड़ा मैनिपुलेशन है, इट विल बी 4 Q1 Q2, इसको कैसे लिखते हैं? Q1 स्क्वायर प्लस
टू क्यू वन क्यू टू प्लस क्यू टू स्क्वायर बराबर. हेलो यस सर. अब आप पीछे के क्वेश्चन पे आ जाओ. कौन बहुत छोटा है क्वेश्चन में? बहुत छोटा कौन है क्वेश्चन में? Q2 बहुत छोटा है तो इस फॉर्मूला में कहना है निगलेक्टेड. तो Q2 स्क्वायर तो बहुत छोटा हो जाएगा. हेलो यस सर. एंड यहां पर क्या हो जाएगा? दिस विल बी 4 अपॉन Q1 स्क्वायर प्लस 2 Q1 Q2. अच्छा कहना इसे Q1 स्क्वायर के सामने ये बहुत छोटा नंबर है. अरे बेटा Q1 स्क्वायर दिस विल आल्सो बी निगलेक्टेड. यू अंडरस्टैंड व्हाट इज निगलेक्ट? व्हाई इट इज निगलेक्टेड? नो. अरे इसके सामने ये बहुत छोटा है ना तो उसको उड़ा दो. अरे इट इज लाइक 1 लाख प्लस 1 ये 1 को तो उड़ा देंगे ना हम लोग. What will be the resultant answer upon F1 upon F2? Q2. Got it? Yes. Yes, sir. Sir, can you go previous slide 1 minute? हाँ बेटा. Thank you. फिर से capacitors में आएगा. अभी second next lecture में ही पूरा कैपेसिटर्स का सिनॉप्सिस आई विल बी डूइंग इन डिटेल. वहां पर आपको सब कुछ पढ़ाया जाएगा कैसे रीडिस्ट्रीब्यूशन होता है, क्या लॉस होता है, कैसे. सर R1 एंड R2 आर द रेडियस ऑफ द रिस्पेक्टिव स्फीयर्स. बट दोनों का रेडियस सेम है ना यहां पर बेटा. सो वी डोंट कंसीडर एनी इनिशियल डिस्टेंस देन. दिस इज द डिस्ट्रीब्यूशन इज नॉट प्रोपोर्शनल. दे आर टचिंग ईच अदर ना. Venisha, when they touch each other, charge will distribute. Okay? Yeah. So there is no distance between them now. Na? Okay? Yes, sir. And charge distribution is independent of once they touch each other, aise touch kiya ya isko wire ke zariye connect kiya. Hello? Yes, sir. So, abhi do water tank hai aapke paas. Usme aapne pipe laga diya. Abhi kitna bhi lamba pipe lagaya hai. तो पानी तो हाई लेवल से लो लेवल तक फ्लो होगा ही ना. यस सर. उसे कुछ लेंथ से पाइप के लेंथ से फर्क थोड़ी पड़ेगा. ओके थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा बट एंड में रिजल्ट वही हो जाएगा. शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 45. अ पॉइंट चार्ज अ पॉइंट पार्टिकल ऑफ मास m इज अटैच्ड टू द एंड ऑफ अ मासलेस रिजिड नॉन कंडक्टिंग रॉड ऑफ लेंथ l. Okay, a point particle of mass m is attached to one end of the massless rigid non-conducting rod. Another point particle of the same mass is attached to the other end. Two particles carry charge Q and minus Q. होना चाहिए. ये minus Q है. बोलो. Okay, the one is plus Q and other is minus Q. So this arrangement is held in the region of a uniform electric field such that the rod makes an angle of theta less than phi with the direction of the field. Ab meri baat suno. Is question ko pehchan answer aapko aata hai. Answer aapko aata hai. I can guarantee. But aapko question solve karne mein dikkat aa jayegi. Can I say this is electric field? Yes or no? Acha ye kaun hai? Ye plus Q aur minus Q kya hota hai? डाइपोल होता है. अच्छा डाइपोल कितना डिग्री बना रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ में? 5 डिग्री. तो मतलब ये डाइपोल है. माइनस क्यू एंड प्लस क्यू एंड कैन आई से ये डिग्री सपोज 5 डिग्री है लेसर देन 5 डिग्री है थीटा है. चलो ना यार क्या प्रॉब्लम है विद द फील्ड डायरेक्शन. डिड यू अंडरस्टैंड द सिनेरियो? यहाँ पे लेंथ ऑफ द रॉड कितना है पढ़ेंगे आप? L L है.
यहाँ पे 2L नहीं लिखना है, यहाँ पे 2L is L बेटा, ठीक है? एक चीज थोड़ा पहचान के, 2L is L. Well as L. Okay. और कुछ पॉइंट पार्टिकल ऑफ मास इज अटैच्ड टू अ मासलेस रिजिड नॉन कंडक्टिंग रॉड, ठीक है? अब क्या होगा? अब चलो मुझे बात बताओ, यस वेनिशा, क्या होने वाला है इसके ऊपर? टॉर्क लगेगा और टॉर्क क्या करेगा? व्हाट विल टॉर्क डू? परफॉर्मेंस रोटेटरी, हां, इट विल कॉज द मैग्नेट, it will cause the dipole to perform motion. Which motion? Angular motion. बोलेगा भाई ऐसे आ जाओ, but क्या वो इस position पे आके रुक जाएगा? No. क्या होगा? Inertia के कारण चलती हुई चीज चलती रहेगी, तो can I say इस direction में उछलेगा फिर से? पेंडुलम है ना बेटा, यहाँ से 5 degree पे मैंने रख दिया तो ऐसे जाएगा, फिर ऐसे चला जाएगा ना बेटा, और अगर फ्रिक्शन ना हुआ तो ये तो चलता ही रहेगा, बिकॉज रोकने के लिए फ्रिक्शन चाहिए ना हमको सरफेस पे. Yes, sir. अब कैन आई कंसिडर दिस टू बी माई एक्सट्रीम पोजिशन? हेलो, दिस पोजिशन इज विच पोजिशन? मेन, एंड दिस इज द अदर एक्सट्रीम पोजिशन. हेलो, यस सर. अच्छा क्या पूछा है जरा बताओ, द मिनिमम टाइम रिक्वायर्ड फॉर द रॉड टू बिकम पैरेलल टू द फील्ड. अब आप SHM में आ जाओ, दिस क्वेश्चन इज जनरली ऑफ SHM. SHM में थोड़ा सी एक पार्ट इन्वॉल्व है, ये मीन है. अब फिलहाल सपोज राइट एक्सट्रीम पे है, मुझे कहाँ से कहाँ तक जाना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग? मैं राइट एक्सट्रीम पर खड़ा हूँ, मीन पोजीशन, मीन पे, यहाँ से यहाँ तक टाइम कितना लगता है? T/4. हेलो, Yes, sir. अच्छा, what is time period of a dipole in an electric field? 2 pi by PE. Hello. Yes, sir. I by PE. अच्छा, P क्या है? Dipole. हाँ, मगर formula के according क्या है P? Q into L. किसके पास M है? M किसके पास है? चार्जेस. इसके पास M है एंड इसके पास M है. ML square, sir. एक आराम से बेटा इधर ये, और एक्सिस ऑफ रोटेशन बीच में है. Yes, sir. So I want to find moment of inertia about the center due to both the particles. Yes, sir. अच्छा, यहाँ से यहाँ तक distance कितना है? L by 2. एक particle के कारण हो जाएगा ML square by 4. उसका square कर दिया ना, और दूसरे वाले के कारण ML square by 4. So it will become ML square by 2. अच्छा, अगर rod के पास भी mass होता तो मैं और एक ML square by 12 भी जोड़ देता है इसमें. हेलो, यस सर. यहां पर सब्स्टिट्यूट कर दो, नथिंग एल्स, यू हैव गॉट द आंसर. ये टी मिल गया, टी का फार्मूला. यू अंडरस्टूड दिस श्रेय? या आई डिडंट अंडरस्टैंड. आई यू डिडंट अंडरस्टैंड. अच्छा, दिस कैन आई से दिस डाइपोल कंसिस्ट ऑफ टू मासेस, एम एंड एम, बराबर? हेलो, यस सर. एंड वी वांट टू, वेयर इज द एक्सिस ऑफ रोटेशन? Center. चलो फाइंड करो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट द सेंटर ड्यू टू दीज टू पार्टिकल्स. पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है? मास इनटू डिस्टेंस स्क्वायर ना? मास इनटू L by 2 द होल स्क्वायर. और दूसरे वाले का भी क्या हो जाएगा? मास इनटू L by 2 द होल स्क्वायर.
और अगर रॉड का भी मास होता तो यहाँ पर लिखता है ml square by 12, but रॉड के पास तो मास ही नहीं है. हेलो. यस सर. यस सर. गॉट इट. दिस आंसर विल रिजल्ट इन दिस ना. अब एक काम करो, इसको उठा के यू हैव टू पुट इट हियर. सो व्हाट इज टाइम पीरियड गोना बिकम? pi by 2 root of ml by 2 q. ml square by 2 by q l into e. क्यों बता सकते हैं क्या ये आंसर है? क्या ये आंसर है? नहीं, ये आंसर नहीं है. डिवाइड बाय 4 सर. डिवाइड बाय 4. डिवाइड बाय 4 करना पड़ेगा हमको. दिस आंसर इज नॉट द आंसर. वी हैव टू डिवाइड द आंसर बाय 4. व्हाटएवर आंसर यू गेट दैट विल बी द रिजल्टेंट आंसर. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड. सो द एक्सट्रीम पोजीशन विल आल्सो बी 5 डिग्रीज दैट साइड. 5 डिग्रीज. व्हाटएवर डिग्रीज ही इज केप्ट टू. आपसे कहा था कि 10 डिग्री के नीचे हो तो ही शॉर्टकट चलता है और वो सब. तो वही चीज यहाँ पर सामने आ रही है आपके. ओके ओके चलो आगे. The answer is pi by 2, right? हाँ बेटा. Option C. Answer is C. C. Pi by 2 m by l ml. Answer C है. ये आगे बढ़ता है. चलो 46th. Now some very easy questions आई. अच्छा, we know that what is the acceleration in electric field? Q E by m. Okay, क्या पूछा है? The kinetic energy after time t. ये मैं करा चुका हूँ आपको. Can I say velocity? Velocity after time t is what? Velocity after time t? ये क्या हो गया? V is equal. एक मिनट. क्या करना है यार? इसको फिर से शुरू करेंगे. What is V? QE by m into t. हो गया? हेलो. यस सर. वी विल बिकम वी नीड काइनेटिक एनर्जी विल बिकम हाफ एम वी स्क्वायर. इसका स्क्वायर तो डन. नाउ व्हाट टाइम पास इट इज राइट. ये तो मिल जाएगा. क्या आंसर क्या है इसका? ये q square e square t square by 2m. q square e square t square by 2m. ठीक है ना? Yes. Hello. Yes. Yes. Okay, fine. Okay. Question number 51. Can anyone tell me what will be the answer? This is the first question of your subjective JE which I had dealt two lectures before. A charge q is divided into two parts, such that the charges between them is maximum. Q1 equal to Q2 equal Q by 2. ये Q by 2. ये भी क्या रहेगा? Q by 2. Remember, whenever the force has to be maximum, the charges should divide equally. Okay. कैसे करते हैं इसको? Derivative लेके, याद है? Please refer to subjective question 1. याद है ना? F इसका, because maximum minima का जब भी समय आएगा तो you need to take derivative. Yes, sir. So, okay. Please refer to subjective first lecture. First question only it is. Okay. Again, you go to previous slide. This standard result hai beta. This is a standard result. Okay. Ye gravitation mein bhi kiya tha na? कि एक मास है, इसको दो मासेस में डिवाइड करो ताकि फोर्स बिटवीन देम इज व्हाट सर? सेम. सो दिस विल बी m by 2 एंड दिस विल आल्सो बी m by 2. स्टैंडर्ड रिजल्ट ही है. यू नीड टू डील विद क्वेश्चन नंबर 62. ओके, व्हाट इज इट गिवन? देखो भाई क्या दिया हुआ है. Two identical spheres, each of mass 1 gram, carrying a charge 10⁻⁹ coulomb,
are suspended by thread of equal length. Okay. If the distance between the centers is 0.3 centimeter in equilibrium, देखो actually क्या होगा? ये बात सुनो. ये last year NEET में आया था. शायद yesterday Tahir sir must have done with you all. Hello. यार USS का सम है. Second page पे. Hello. किया है क्या? नहीं sir. No sir. इधर देखो NEET का question था. ये कैसे है? ये ऐसे है. बराबर. मेरी फेमस सम इट इज कितना मास है दोनों का मास इज 1 ग्राम चार्ज कितना है दोनों का उसके पास भी क्यू है इसके पास भी क्यू है ऐसे रखेंगे तो क्या होगा सुजल बेटा क्या होगा अच्छा दोनों का लेंथ रिपल्शन रिपल्शन कैन आई से दे विल अक्वायर रिपल्शन रिपेल होते रहेंगे टिल रीच इक्विलिब्रियम till they reach equilibrium bolo yes till they reach equilibrium last year ka NEET ka question hai till they reach equilibrium condition to iske paas aur iske paas charge bhi hai mass bhi hai can I say let the angle be थीटा ये भी थीटा ना दोनों आइडेंटिकल ही है ठीक है बोलो सही है अच्छा yes. ये क्या है दोनों के बीच में 0.3 सेंटीमीटर हां ये डिस्टेंस 3 है डी दिया हुआ है दैट इज व्हाट 0.3 सेंटीमीटर सो वैल्यू आप उठा सकते हो कैन आई से दिस इज द कंडीशन ऑफ व्हाट सर मतलब क्या एफ नेट इज 0 एफ नेट इज 0 मतलब वापस डाउन लेफ्ट इज राइट हेलो यस अब मजा आएगा लॉज ऑफ मोशन का समझ गया यहां पर नीचे को क्या लग रहा है mg mg इज इक्वल टू क्यू mg नहीं एक मिनट रुको रुको आराम से बेटा कैन आई से ये रस्सी में क्या आ रहा है टेंशन यस टेंशन है एमिस थ्योरम रुको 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 मैं सॉल्व करता हूं ये थीटा मैं रेजोल्यूशन से सॉल्व करता हूं थोड़ा सुनो मेरी बात ओके बिकॉज़ टैन थीटा मांगता है ना आपको लैमिस थ्योरम से साइन थीटा मिलेगा वंश बेटा यस सर डायरेक्टली आप ओके पहले थोड़ा सोच लो अच्छा ये क्या है टी कॉस थीटा अरे नहीं सूजल यार क्या बात कर रहे हो ये कूलम्स लॉ का फोर्स है ये एफ ई हां यस सर के क्यू 1 क्यू 2 बाय फाइव डी स्क्वायर बराबर क्या यस सर हेलो हेलो व्हाट आर यू ऑल डूइंग यार बोलो ना अच्छा ये सही है अच्छा कैन आई से ये थीटा ये भी थीटा क्या मैं सही कर रहा हूं ये सब चीज yes. कर चुके हैं हम ये सब चीज हम लोग कर चुके हैं ये सब चीज कोई वो नहीं है नई बात नहीं है ये चीज हम लोग कर चुके हैं अच्छा लुक एट दिस ट्रायंगल ओनली टेंशन के बारे में पूछा नहीं है तो मैं टेंशन को हाथ ही नहीं लगाऊंगा बराबर है ना क्वेश्चन में देखो हेलो यस सर अगर टेंशन के बारे में पूछता तो मैं टी को तोड़ता या टी कॉस थीटा बैलेंसेस एमजी टी साइन थीटा प्रोवाइड्स एक्स्ट्रा ए व्हाट यस सर बट टी के बारे में पूछा ही नहीं आप छोड़ दो तो कैन आई टेक दिस ट्रायंगल एंड इन दिस रेक्टेंगल कैन आई अप्लाई टैन थीटा क्या है मैन टैन थीटा बोलो tan थीटा क्या रहेगा tan थीटा मिलेगा ना अरे मेरा बेटा ये एफ ई है तो ये सामने वाला भी तो एफ ई है एफ ई बाय एमजी प्लीज रेफर टू यूएसएस हां बेटा इन इक्विलिब्रियम एफ बी ओ एफ एक्सटर्नल शुड बी जीरो ना सो व्हाई विल वी कंसीडर टेंशन इट्स इंटरनल नो नो एफ नेट इज जीरो एफ एक्सटर्नल इज जीरो किसने कहा आपसे एफ एक्सटर्नल इज जीरो कौन से किधर लिखा है No, F net is zero. Yeah, this will be unstable equilibrium, na? This extreme condition. Yes, unstable equilibrium. नहीं, stable equilibrium. क्यों? क्यों? अगर suppose आप इधर से इधर इसको displace करते हो छोड़ा, थोड़ा सी, क्या होगा? फिर से अपनी जगह पर आ जाएगा ना? Anisha. Yeah.
आप अगर इसको हाँ तो वो बोलेगा भाई मेरे से दूर जाओ और उधर जाके स्टैंड ओवर देयर, तो स्टेबल है वो. यस सर. या ठीक है चलो tan थीटा विल बिकम FE. FE कितना है? FE का फॉर्मूला d स्क्वायर डी स्क्वायर इनटू mg. हेलो. यस सर. अब आप देख सकते हैं आपके पास सब कुछ है, सब कुछ है. k कितना है? 9 into 10 is to 9. q कितना है? 10 is to minus 9 का स्क्वायर minus 18. d स्क्वायर d is 0.3 that is 3 into 10 is to 0.3 into 10 is to minus 2 na, that is 3 into 10 is to minus 3 ka square will become 9 into 10 is to minus 4. Yes. Mg 1 gram hai, minus 3 into g ka value 10 hai. Ab ye sab kuch agar aap calculate karne jayenge to dekho ye 9 aur 9 to waise hi ud jayega aur sab aapko dikh raha hai. Kya dikh raha hai? 1111 hi dikh raha hai. Dekho sab aise sab 10 10 10 10 hi to hai. Answer ke mutabik kya answer aayega? Yahi to aana chahiye. 0.1. अरे यस और नो सर. टू वो तो कोई सवाल ही नहीं है. टू कहाँ से आएगा? हेलो. यस दिस सेम सम अगर आप यूएसएस में देखेंगे तो नेक्स्ट फर्स्ट साइड के पीछे वाले पेज पर है नीट क्वेश्चंस के अंदर. ओके आप लोग जाके ट्राई करना है. ताहिर सर को बोलना ही विल सॉल्व. इम्पोर्टेंट सम है ये. ये एवरी ऑल्टरनेट ईयर ऐसे क्वेश्चन रिपीट होते हैं. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड. इसमें कोई दम नहीं था. ठीक है और अगर टेंशन पूछेगा तो आपको क्या करना है? You break tension into two parts. क्या लिखेंगे बेटा? T cos theta will balance mg. mg and T sin theta will balance FE. यहाँ से फिर क्या? फिर कैसे टेंशन निकालेंगे? या तो टेंशन को मैं लिख सकता हूँ mg by cos theta. Yes sir. या तो टेंशन को लिख सकते हैं FE by sin theta. Sin theta. और अगर theta दिया ही नहीं है तो क्या करेंगे? इन दोनों को square and add कर देंगे. Hello. Yes sir. या थीटा के चक्कर में ही नहीं, मुझे थीटा के चक्कर में ही नहीं पढ़ना है. तो ठीक है क्या टेंशन है? कैन आई स्क्वायर एंड ऐड? तो क्या हो जाएगा? टी स्क्वायर विल बिकम इक्वल टू एमजी स्क्वायर प्लस एफई स्क्वायर. तो जिसमें व्हेन यू डोंट गो इन चक्कर ऑफ थीटा, इसमें अगर थीटा वीटा आपको मालूम है तो आप कर सकते हो. गेटिंग इट? तो अलग अलग रास्ते हैं टेंशन ढूंढने के भी. जैसे वंश ने भी कहा कि भाई लेमिस थ्योरम भी हम लोग लगा सकते हैं एंड यू कैन गेट द आंसर रिस्पेक्टिवली. ठीक है चलो थैंक यू सर. इधर आगे बढ़ते हैं हम लोग. लास्ट दो तीन क्वेश्चंस ही हैं. 67 पर आते हैं. मुझे बताइए ये देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है. मैंने आपसे कहा था ये अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड होता है तो इधर का पोटेंशियल और इधर का पोटेंशियल. भाविन मुझे एक बताएगा. भाविन बेटा किसका वी बड़ा है? वी1 बड़ा है सर. वी1 बड़ा वी2 से बराबर है क्या? बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में पोटेंशियल घटता है ना. हेलो. यस सर. यस सर. इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में पोटेंशियल रिड्यूसेस. ओके अब इधर आ जाओ क्वेश्चन का. कैन आई से ये इलेक्ट्रिक फील्ड है डायग्राम में दिया हुआ है. ये डी है. ये ए और सी एक ही लाइन पर है. कोई काम करेगा? भाविन. भाविन नीट वाला ही बताएगा मुझे. बेटा किसका पोटेंशियल सबसे ज्यादा है बेटा? भाविन वीडी का. डी का पोटेंशियल सबसे ज्यादा. फिर सबसे कम किसका पोटेंशियल? बी का. बी एन बी सी का इक्वल है. वेरी गुड. हाँ. और फिर वीवी सबसे कम. क्या ऐसे लिख सकता हूँ? यस सर. यस सर. तो व्हाट विल बी द आंसर? आंसर ये थर्ड वन. ठीक है ना. 69. कैन यू टेल मी द आंसर? अभी प्रूव किया था भाई. अभी प्रूव किया है मैंने. आंसर देखो. आंसर बताओ. ऑप्शन बी. ऑप्शन. अरे दो वायर है दोनों के बीच में फोर्स लग रहा है. हेलो. यस. 2k लैम्डा 1 लैम्डा 2 बाय डी वेयर डी इज आर ना डिस्टेंस बिटवीन देम. हेलो. यस. सो आई हैव प्रूव्ड दिस. चलो डन. इलेक्ट्रोस्टैट्स इज डन. हमारा जेईई भी खत्म, नीट भी खत्म एंड एवरीथिंग इज डन and dusted and you need to practice now. आप लोग दो तीन हफ्ते तक USA solve करो एकदम आराम से and you will be able to do it. Today 5:30 I'll be doing tutorial sheet current electricity. तो जिन लोगों को जो भी doubt है अच्छे खासे doubt लेकर आना. hard वाले. okay easy वाले नहीं. okay but ठीक है. and tomorrow or day after tomorrow I'll be starting with capacitors introductory exercises. hello.
कैपेसिटर इंट्रोडक्टरी एक्सरसाइजेस में दो लेक्चर जाएंगे, मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ. कैपेसिटर्स विल टेक टू इंट्रो एंड फोर सॉल्विंग. ठीक है, सो दिस विल फिनिश टिल क्या भाई 15 अगस्त तक खत्म हो जाएगा. देन आई विल स्टार्ट विद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन. चलो थैंक यू वेरी मच. So in the test, capacitors is included with electrostatic. No. NCERT में electro अलग है, capacitors अलग है. So test will also be different. Test will be only based on electrostatics जितना हमने पढ़ाया उसी के बेस. Capacitors का एक अलग sheet है. अगर आप देखेंगे तो I have given you capacitors का एक different sheet होगी. Total sheet is also different. ठीक है? Yeah, sir. Yeah. Thank you, sir. Yeah.